हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है पूजा साहू। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं सर्दी खांसी के प्रॉब्लम के बारे में, जिसे कॉमन कफ एंड कोल्ड भी कहा जाता है। इनके कारण, लक्षण और इलाज के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। सर्दी खांसी की जो प्रॉब्लम है वह एक वायरल इन्फेक्शन है, मतलब सर्दी खांसी हमें वायरस की वजह से होता है। ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। सर्दी खांसी सबसे ज़्यादा बारिश के दिनों में और ठंडी के दिनों में होता है। गर्मियों के दिनों में सर्दी खांसी की जो प्रॉब्लम है वो बहुत ही कम होता है। सर्दी खांसी की जो प्रॉब्लम है वह एडल्ट में, मतलब बड़ों में साल में कम से कम 3 से 4 बार तो होता ही है, और जो बच्चे होते हैं उन्हें साल में कई बार होता है। जो सर्दी खांसी की प्रॉब्लम है वो अलग अलग टाइप के वायरस की वजह से होता है, लेकिन जो मेन कॉमन वायरस होता है वो रीनो वायरस होता है। रीनो वायरस जो है वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्टेजिनियस, मतलब संक्रामक होता है, मतलब एक से दूसरे में बहुत तेज़ी से फैलता है। अगर किसी पर्सन को सर्दी खांसी है, उनके छींकने से, खांसने से, यहाँ तक कि बोलने से भी जो ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, उनके कांटेक्ट में अगर हम आ जाते हैं तो उसके वजह से हमें भी सर्दी खांसी होने के चांसेस होते हैं। खांसी और सर्दी की जो प्रॉब्लम है वो एक ही चीज़ नहीं है, लेकिन अक्सर देखा जाता है कि खांसी और सर्दी दोनों एक ही साथ होता है। अब हम जानेंगे कि खांसी क्या होता है। जब हमारे गले में या फिर हमारे जो श्वास नलिका है उसमें रुकावट आती है, तो उसे साफ करने के लिए जो हमारे फेफड़े हैं उसमें से हवा आता है बहुत ही अचानक और बहुत ही बलपूर्वक, जो खरखराहट की तेज आवाज़ करती है, उस कंडीशन को हम खांसी कहते हैं। यह एक रिफ्लेक्स एक्शन है। जब हमारे वायु मार्ग, मतलब एयरवे के अंदर बलगम रहता है या धूल रहता है या जर्म रहता है या फिर कोई ऐसी चीज़ें जो जलन करने वाली रहती है, उसे साफ करने के लिए हमें खांसी आता है। खांसी के भी टाइप्स होते हैं। पहला आता है ड्राई कफ, दूसरा आता है वेट कफ, तीसरा आता है वोमिंग कफ और चौथा आता है क्रूप कफ। वेट कफ में क्या होता है कि जब हम खांसते हैं तो हमें बलगम आता है, ऐसे चिपचिपा पदार्थ निकलता है, उसे गीली खांसी कहा जाता है। दूसरा आता है ड्राई कफ। ड्राई कफ में क्या होता है कि हम जब खांसते हैं तब हमें कुछ भी बलगम नहीं आता या चिपचिपा पदार्थ नहीं निकलता, उस कंडीशन को सूखी खांसी कहा जाता है। तीसरा आता है वोपिंग कफ। वोपिंग कफ में क्या होता है, जब हमें खांसी आती है तो थोड़ी देर के लिए बहुत तेज खांसी आती है, उसके बाद कंटिन्यू तेज खांसी आने लगती है। यह हमें सबसे ज़्यादा संक्रामक, मतलब इन्फेक्शन की वजह से होता है। चौथा आता है क्रूप कफ। क्रूप कफ में क्या होता है, बहुत ही भयंकर खांसी आती है, और ये जो खांसी है रात को बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ये जो हमारे श्वास नलिका है उसमें सूजन आने की वजह से हमें क्रूप कफ होने के चांसेस होते हैं। अब हम जानेंगे कि कौन से कारणों की वजह से सर्दी खांसी होती है। मेन कारण तो यह होता है कि वायरस की वजह से हमें सर्दी खांसी होती है। इसके अलावा एज की वजह से बड़ों के मुकाबले में बच्चों को सर्दी खांसी होने के ज़्यादातर चांसेस होते हैं। वीक इम्यूनिटी सिस्टम, मतलब रोग प्रतिकारक क्षमता अगर हमारी उतनी स्ट्रांग नहीं है तो हमें बार बार सर्दी खांसी होने की प्रॉब्लम होती है। या फिर हमें डायबिटीज़ है, अस्थमा है, उसके वजह से भी हमें सर्दी खांसी होने के चांसेस होते हैं। एलर्जी की वजह से, या हमने बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ें खा ली हो, या हमने ठंडा पानी पी लिया है, उसके वजह से भी हमें सर्दी खांसी होने के चांसेस होते हैं। या फिर मौसम के वजह से, अगर बहुत ज़्यादा ठंडी हो रही है या फिर बहुत तेज़ बारिश आ रही है, कंटिन्यू बारिश हो रही है, या फिर बारिश में अगर हम भीग जाते हैं, उस कंडीशन में भी हमें सर्दी खांसी होने के चांसेस होते हैं। अब हम जानेंगे कि अगर हमें सर्दी खांसी हुआ है तो उस कंडीशन में कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। अगर हमें सर्दी खांसी होने वाली है तब हमें गले में खराश होने लगेगा, या फिर हमें बार बार छींक आने लगेगी, या नाक बंद होने लगेगा। लेकिन जब हमें सर्दी खांसी हो चुकी होती है तो उस कंडीशन में नाक बहने लगेगा, खांसी आने लगेगी, हमें हल्का हल्का बदन में दर्द होने लगेगा, हल्का बुखार आने लगेगा, या फिर शरीर में बॉडी क्रैम्प्स करने लगेंगी, मतलब शरीर में ऐंठन होने लगेगी, या हमारे सिर में भी दर्द हो सकता है। अगर हमें बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी हुई है तो हमारे आंखों से भी पानी आ सकता है। अगर हमें सर्दी खांसी हुई है तो ये सारे लक्षण दिखाई देते हैं। अब हम जानेंगे सर्दी खांसी के ट्रीटमेंट के बारे में। सर्दी का कोई इलाज नहीं है, क्योंकि सर्दी जो है वायरल इन्फेक्शन है जो वायरस की वजह से होता है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो सर्दी के जो लक्षण होते हैं उसे कम करने में काफ़ी हद तक की मदद करते हैं और आपको जल्दी अच्छा फील कराता है। अब हम जानेंगे कि डॉक्टर्स के द्वारा सर्दी खांसी में कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाता है। डॉक्टर हमें ल्यूसिट्रिजिन प्लस मोंटेलिक एसिड के टैबलेट दे सकते हैं, जो हमें मॉन्टर एलसी या फिर एलिस मॉन्ट के ब्रांड नेम से मार्केट में मिलता है, या फिर जिसके अंदर में फेनिलेफ्रिन हो प्लस पैरासीटामोल प्लस ल्यूसिट्रिजिन हो, जो हमें सिनारेस्ट या फिर एलिस टोटल ब्रांड नेम से मार्केट में मिलता है। इसके साथ में डॉक्टर हमें एमोक्सिसिलिन 500, जो हमें अल्मोक्स 500 ब्रांड नेम से मिलता है, या फिर एमोक्सिसिलिन प्लस क्लावनेट दिया जाता है, जो एमोक्सक्लेव 625 या फिर मेगामॉक्स CV 625 ब्रांड नेम से मार्केट में मिलता है। कुछ कंडीशन में डॉक्टर बेटनोसोल या फिर ओमनाकोटी टैबलेट का भी यूज़ करते हैं, क्योंकि क्या होता है सर्दी खांसी जल्दी ठीक नहीं होती है, या फिर सर्दी खांसी बहुत लंबे समय से है, तो उस कंडीशन में इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है।
अगर पेशेंट को सर्दी के साथ में खांसी भी हो रही है तो उस कंडीशन में खांसी के लिए टैबलेट या सायरप दिया जाता है। अगर पेशेंट खांस रहा है तब उसे बलगम आ रहा है या कुछ चिपचिपा पदार्थ निकल रहा है या कुछ गीला गीला निकल रहा है तो उस कंडीशन को हम गीली खांसी कहते हैं। उस कंडीशन में गुआनिफेंजिन प्लस लियोसाल्बिटामॉल मॉलिक्यूल का यूज़ किया जाता है, जो हमें अल्कोफ एलएस या फिर ग्लिंटस एलएस के ब्रांड नेम से मार्केट में मिलता है, या फिर इसकी टैबलेट्स भी आती है। अगर पेशेंट को खांसते वक्त बलगम या कफ नहीं आ रहा है, उस कंडीशन को सूखी खांसी कहा जाता है। उस कंडीशन में डेक्स्ट्रोमिथोफैन का यूज़ किया जाता है। कुछ लोगों को सायरप पीना पसंद नहीं होता है, तो यह दोनों ही फॉर्म में, टैबलेट और सायरप दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल होता है। अल्कोफ डीएक्स के नाम से हमें यह कैप्सूल्स के फॉर्म में मार्केट में मिल जाता है, और सायरप में हमें वेंटोरेंज डीएक्स, कवड्रिल या फिर जेडेक्स या टस्क्यू के ब्रांड नेम से मार्केट में मिल जाता है। जो खांसी की सायरप होती है उसे पीने से पहले मिलाकर पीना चाहिए। जब भी हम खांसी की सायरप पीते हैं तो हम क्या करते हैं, खांसी की सायरप पीने के बाद ही तुरंत पानी पी लेते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। खांसी की सायरप पीने के थोड़ी देर के बाद 5-10 मिनट या फिर आधे घंटे के बाद हमें पानी पीना चाहिए, क्योंकि क्या होता है जब वो खांसी की सायरप हम बिना पानी के पीते हैं तो हमारे जितने देर गले में रहता है उतने जल्दी हमें आराम मिलता है, वो हमें ज़्यादातर गले में काम रहता है। हम क्या करते हैं, तुरंत पानी पी लेते हैं और हम वो सायरप को पेट में डाल देते हैं, लेकिन जितना अच्छा होगा कि वो जितना देर हमारे गले में रहेगा। इसलिए खांसी की जो सायरप जब भी हम पीते हैं तो हमें तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए। अगर पेशेंट को सिर्फ खांसी है तो उस कंडीशन में सायरप दिया जाता है, एमोक्सिसिलिन प्लस क्लैवनेट एंटीबायोटिक दिया जाता है, उसके साथ में बेटनोसोल या फिर ओमनाकोटे टैबलेट दे सकते हैं। सर्दी की जो प्रॉब्लम है वो नॉर्मल है, लेकिन सर्दी की वजह से बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होने लगती है। सबसे ज़्यादा तो सोने के वक्त होता है, क्योंकि जब भी हम सोने जाते हैं तो हमारा नाक बंद हो जाता है, उसकी वजह से हम प्रॉपर सांस नहीं ले पाते, हमें नींद नहीं आती है, या हमारा बहुत ज़्यादा नाक बहने लगता है, बहुत ज़्यादा तकलीफ होने लगता है, इंसान इरिटेट हो जाता है। उस कंडीशन में अगर बहुत ज़्यादा नाक बह रहा है या सांस नहीं ले पा रहा है या नाक बंद हो रही है बार बार, तो उस कंडीशन में ओट्रिविन या फिर नेज़लिन का नेज़ल स्प्रे आता है, वो हमें नाक के अंदर स्प्रे करनी होती है। वो हमारे नाक के अंदर की जो सूजन है उसे कम करता है। नाक बंद होना या नाक बहुत ज़्यादा बह रहा है या हम सांस नहीं ले पा रहे तो वह इंस्टेंट यानी तुरंत आराम दिलाता है। आप इजी ब्रीथ कैप्सूल्स का वाफारा भी ले सकते हैं, या फिर आप कपड़े में डालकर भी सूंघ सकते हैं। जो नाक बहने की प्रॉब्लम है या नाक बंद होने की, तो वो इंस्टेंट आराम दिलाता है। ये जो वाफारा की कैप्सूल्स होती है, इजी ब्रीथ कैप्सूल्स, एक कंटेनर लेना है जिसके अंदर में गर्म पानी लेना है, उसमें स्टीमिंग लेना है। मतलब क्या करना है, आपको गर्म पानी लेने के बाद में वो कैप्सूल्स को फोड़ के डाल देना है और अपना मुंह कंटेनर के ऊपर रखना है और कुछ चीज़ों से टॉवल से ढक देना है। उसके बाद जो भाप निकलेगा वो नाक के थ्रू इनहेल करना है, हमें नाक के थ्रू लेना है। ऐसे हम वाफारा लेते हैं तो हमें काफ़ी हद तक के आराम मिलता है। यह करने से जो आपके नाक बहने की प्रॉब्लम है या फिर नाक बंद होने की जो प्रॉब्लम है उससे इंस्टेंट यानी तुरंत आराम मिलता है। इस तरह से सर्दी खांसी का ट्रीटमेंट दिया जाता है। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।